एक चिड़िया ने भगवान से शिकायत की, हे मेरे परमात्मा, बड़ी मुश्किल से मैंने घोंसला बनाया था, लेकिन आपने तूफान भेज दिया और मेरा घर उजड़ गया। तभी ऊपर से आवाज आई, तेरे घोंसले में सांप आया था तुझे खाने, इसलिए तूफान भेजा ताकि तुम जाग कर उड़ जाओ और तुम्हारी जान बच जाए। दोस्तों, कई बार ना जाने हमारी जिंदगी में कितनी मुसीबतें आती हैं और हमको पता भी नहीं होता कि हमारा भगवान हमें कैसे परेशानियों से बचाता है। अगर आपको लगता है कि भगवान आपको कष्ट के पास ले आए हैं, तो भरोसा रखिए, वो आपको कष्ट के पार भी ले जाएंगे।